हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का ऑनलाइन स्टडी यूके में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कोरोना काल में हुए कुछ महत्वपूर्ण मेडिकल इक्विपमेंट जैसे वेंटिलेटर आदि का निर्माण हुआ है। भारत और अन्य देशों के संस्थानों द्वारा इजी और इकोनॉमिकली सस्ते और पोर्टेबल जो काफ़ी चलाने वगैरह संचालित करने में काफ़ी आसानी होती है उनमें, तो ऐसे वेंटिलेटरों का निर्माण किया गया है और उन संस्थानों ने अपने अपने वेंटिलेटरों का नामकरण भी किया है। तो आइए बात करते हैं इनके बारे में, कौन कौन से हैं। तो वेंटिलेटर, ठीक है, सबसे पहले है इंडियन रेलवे। इंडियन रेलवे ने करा है इंडियन रेलवे डेवलप्ड जो लो कॉस्ट वेंटिलेटर है, प्रोटोटाइप नेम्ड इसका जीवन है। ठीक है, जीवन इसका नाम रखा गया है वेंटिलेटर का। ठीक है, इस टाइप से ये दिखता है, तो इंडियन रेलवे द्वारा जीवन। ठीक है, इसके बाद है आईआईटी रुड़की ने डेवलप करा है जो लो कॉस्ट पोर्टेबल वेंटिलेटर, इसे कहते हैं प्राण वायु। ठीक है, प्राण वायु वेंटिलेटर है रुड़की, आईआईटी रुड़की द्वारा इनोवेटिव करा है ये। ठीक है, जो इस सिस्टम इस टाइप का दिखता है। और इसके बाद है नेक्स्ट है आईआईटी हैदराबाद ने डेवलप करा है जो लो कॉस्ट वेंटिलेटर कॉल्ड ये है जीवन लाइट। ठीक है, जीवन लाइट है इसका नाम, आईआईटी हैदराबाद ने जो करा है। काफ़ी छोटा है और लेकिन काफ़ी रीजनेबल और अच्छा है। इसके बाद है आईआईटी बॉम्बे द्वारा डेवलप्ड लो कॉस्ट मैकेनिकल वेंटिलेटर है ये है रूहदार है। ठीक है, रूहदार इस टाइप का ये दिखता है, रूहदार। इसके बाद नेक्स्ट है नासा द्वारा डेवलप करा है जो हाई प्रेशर वेंटिलेटर है, ये है विटाल। ठीक है, VITAL विटाल है जो इस टाइप का है, ये हाई प्रेशर वेंटिलेटर है। ठीक है, नासा द्वारा डेवलप किया गया है। इसके बाद है CSIR। ठीक है, CSIR और NAL ने डेवलप करा है जो नॉन इन्वेसिव जो वेंटिलेटर है, ये है स्वस्थ वायु। ठीक है, स्वस्थ वायु करके है ये, इस टाइप से इसका दिखाई देता है ये, तो इस टाइप से ये कार्य भी करता है। ठीक है, तो ये CSIR और NAL ने डेवलप करा है इसे, और ये है स्वस्थ वायु। ठीक है, इसका नाम। तो यही थे, तो काफ़ी अच्छे कोरोना काल में ये साथ दे रहे हैं जबकि अभी वेंटिलेटर की काफ़ी कमी महसूस कर रही है दुनिया। तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया में। फेसबुक पेज है हमारा जो ऑनलाइन स्टडी यूके में है, और टेलीग्राम में है online.study.uk, और इसके बाद सब्सक्राइब करें ऑनलाइन स्टडी यूके। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।